हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मैंगो केक और यू कैन से मैंगो ब्रेड। तो इसके लिए मैंने लिए हैं 2 आम, पके हुए आम लिए मैंने। जो पके हुए राइप्ड मैंगो होते हैं ना, तो उसका जो पल्प है इजीली बाहर आ जाता है। तो मैंने 2 मैंगो लिए हैं और इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ 1 बाउल ऑफ शक्कर। आप 2 भी यूज़ कर सकते हो, चीनी भी यूज़ कर सकते हो एज़ पर योर टेस्ट। उसके बाद मैंने हाफ कप ऑफ मिल्क लिया है। मिल्क जो है हम इसलिए डालते हैं ताकि जो बैटर है ना वो स्मूथली ब्लेंड हो जाए। हमने पेस्ट बनाना है इसका। उसके बाद हमने लेना है एक बड़ा सा बाउल। बड़े से बाउल में हमने इस मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर देना है। उसके बाद 2 एग्स डालने हैं। अगर आप एग्स नहीं खाते हो, वेजिटेरियन हो, आप दही यूज़ कर सकते हो यहाँ पे एग्स को स्किप करके। तो इसको बैटर को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पे 3 to 4 टेबलस्पून ऑयल डाल रही हूँ। आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हो, 3 to 4 टेबलस्पून। उसके बाद मैंने यहाँ पे व्हीट फ्लावर लिया है 2 स्मॉल कप्स। व्हीट फ्लावर यूज़ कर रही हूँ, हेल्दी वे में बना रही हूँ, मैदा नहीं यूज़ कर रही मैं। और यहीं पे आप ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो इफ़ यू वांट। उसके बाद मैंने यहाँ पे 1 टेबलस्पून ऑफ बेकिंग पाउडर डाला है और 1 टेबलस्पून ऑफ इनो डाला है। आप बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हो इनो की जगह पे। इस बैटर को अच्छे से मिक्स कर देना है। सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स करके हमने एक ग्लास बोल लेना है, माइक्रोवेव सेफ़ हो जो, और उसको अच्छे से ग्रीस करना है इंटरनली। चाहे आप देसी घी से यूज़ कर लो, चाहे आप ऑयल से कर लो, चाहे आप बटर से कर लो, लेकिन ग्रीस करना है अच्छे से ताकि जो हमारा बैटर है ना, केक बैटर, वो चिपक ना जाए जब वो बने। तो ये जब ग्रीस हो चुका है तो इसके बाद है ना, हमने जो हमारा बैटर बना हुआ है उस पर ट्रांसफ़र कर देना है इसके अंदर। जब ये अच्छे से ट्रांसफ़र हो जाएगा कम्प्लीटली, तो इसको हमने डैब करना है ताकि जो हमारा मिक्सचर है इक्वल अमाउंट में सेटल डाउन हो जाए। तो 3 मिनट्स पे लगाना है माइक्रोवेव के अंदर। और अगर 3 मिनट्स में ना बने ना, तो आप 5 to 7 मिनट्स मोर रख सकते हो। यू कैन सी इट इज़ बॉइलिंग। एंड इसको हमने फोर्क की हेल्प से चेक करना है। अगर फोर्क क्लीन बाहर आ रहा है, केक इज़ रेडी। अगर फोर्क में प्रोडक्ट लगा हुआ है तो आपको 5 to 7 मिनट्स मोर रखना है। वंस इट्स रेडी, तो आपको इसको रूम टेम्परेचर पे कूल कर देना है, रूम टेम्परेचर पे। और जब ये सेटल डाउन हो जाएगा, कूल हो जाएगा, तो आपको इसको स्लाइस कर लो, निकाल के इसको बाहर बर्तन से। यू कैन सी हियर। तो मैं यहाँ पे एक स्लाइस आपको काट के दिखा रही हूँ कि स्पॉन्जीनेस का पता चल जाए। सी, यू कैन सी द ब्रेड टेक्सचर। एंड मैं स्पॉन्जीनेस भी आपको शो कर रही हूँ अभी। वाओ, इट्स स्पॉन्जी राइट। तो अब ये रेडी है। आप यू कैन सर्व। और इसको आप पीसेस में कट करके रख सकते हो कंटेनर में डाल के। और एक इम्पॉर्टेंट बात, इसको फ्रिज में नहीं रखना, फ्रिज में ये ड्राई हो जाएगा। तो कीप इट एट रूम टेम्परेचर। तो थैंक यू सो मच। आपने मेरी इस डिश को अगर बना के देखो, पसंद आए तो मुझे मैसेज करना। फॉर मोर वीडियोज़ प्लीज़ सब्सक्राइब। थैंक यू।